अगर आप भी गम भरी शायरी सुनना पसंद करते हैं ना, तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। नज़र को नज़र की खबर ना लगे, कोई अच्छा भी इस कदर ना लगे। आपको देखा है बस उस नज़र से, आपको देखा है बस उस नज़र से, जिस नज़र से आपको नज़र ना लगे, जिस नज़र से आपको नज़र ना लगे।